राजा अजीब से मुंह वाली लड़की को किस करता है। तब एक जादू होता है, लड़की अचानक खूबसूरत नौजवान लड़की में बदल जाती है, क्योंकि पिछली रात लड़की इसी राजा को खाना खिलाने गई होती है। लेकिन तीसरी पहर बीत जाता है, जिससे उसके ऊपर किया गया जादू टोने का असर खत्म हो जाता है। लड़की की खूबसूरती को देखकर राजा भी आश्चर्य रह जाता है, फिर मन ही मन उससे पर अपनी पत्नी मान लेता है। यह वही लड़की होती है जिससे राजा ने बचपन में पसंद किया होता है। अगली सुबह जादू टोने की वजह से उसका चेहरा फिर से सिकुड़ जाता है। अपने सिकुड़े चेहरे के साथ राजा के लिए खाना पका रही होती है, जहाँ पर राजा आकर का बैठ जाता है, उसके साथ प्यार जताने लगता है। लेकिन लड़की उसे दूर भगाने की कोशिश में लगी रहती है। अगले दिन राजा तैयार होकर अपने घर जाने के लिए निकलता है। इसके माता पिता उसके लापता होने से चिंतित होते। लड़की को राजा के जाने का दुख होता। जंगल से बाहर का रास्ता दिखाने के लिए राजा के साथ साथ जाती है। रास्ते में राजा उसके हाथ को पकड़ लेता है। लड़की के मना करने पर राजा गुस्सा होकर चला जाता है, जिसके लिए लड़की रोने लगती है। लेकिन राजा वापस आ जाता है और कहता है, मैंने तुम्हें पहचान लिया, तुम मेरे बचपन का प्यार हो। फिर इसी चेहरे के साथ ही राजा उसे चूम लेता है। तब लड़की पहले